राधे राधे फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ कुछ शेयर करूंगी किचन यूज़फुल टिप्स। जैसे कि आप देख ही सकते हैं, ये हमने इसमें कुछ फूड ऑर्डर किया था। इसमें मैंने बटर डाल लिया है और ये रही कॉफ़ी की बोतल। इसमें मैंने हल्दी, आप कुछ भी डाल सकते हैं। ये न्यूटेला की बोतल लाई थी हमने, इसमें मैंने मिर्ची डाल दी है। ये रही चिली फ्लेक्स की बोतल, इसमें मैंने ये ब्रेड क्रम्स डाले हैं। ब्लैक सॉल्ट डाल सकते हैं, कुछ भी डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, इसमें हमने रसना लाया था। इसमें मैंने ये एटलीस्ट 15 डेज़ हो गए ये अदरक रखे हुए, ये अभी भी फ्रेश है। आप ऐसे इसकी हवा निकाल के इसको अच्छी तरह बंद कर लीजिए। और ये इसमें मैंने घी निकाला था और इसमें मैंने गर्म पानी डाल के इसको अच्छी तरह चमका लिया है। अगर हम नए बर्तन लाएं तो उसमें से स्टिकर ऐसे निकालें, थोड़ी देर उसको गैस पे रख के।